क्या आपने कभी सोचा है कौवा और तोते में लाइफ जीवन बहुत ज्यादा अंतर है, जबकि उनका साइज थोड़ा बहुत ही कम ज्यादा है। कौवा जो काय पूरे दिन करता रहता है, पता नहीं कहाँ जाता है, उसका लाइफ जीवन तो बहुत कम है, कितना 15-20 साल। और जो तोता लाल मिर्च पसंद करता है, खाता है, उसका जीवन तो कछुए के बराबर है। आपने क्या कभी सोचा है? नहीं ना, 140 ये है जो कछुए के लगभग बराबर है। देखो देखा ना तो